नुक्ते की बात, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, वो कहते हैं कि डॉक्टर साहब मुझे खांसी होती है, मेरा गला खराब है, गले में सीटी बजती है, रेशा भी नहीं निकलता। जब भी लफ्ज सीटी आता है, वीजिंग कहा जाता है इसको, वीजिंग। अगर आपको गले के अंदर सीटी बजने का मसला है, यानी गले के अंदर इतनी पोजीशन खराब है, रेशा जमा हुआ है कि सीटी बजती है, खड़खड़ होती है, आवाज आती है सीटी बजने की। अगर ये कैफियत हो तो स्पूंजिया 200 पावर के 5 कतरे रोजाना एक खुराक लें। 2 4 6 दिन 10 दिन इस्तेमाल करने से आपका जो सीटी बजने वाला मसला है, खांसी वाला मसला है, मज़े से ठीक हो जाएगा। बहुत शुक्रिया।